ये देखो इतना भयंकर धुआं हो गया है। भाई अभी मैं देखा हूँ कि पता नहीं क्यों सर्विसिंग के बाद बाइक के चैन में आवाज़ आ रहा है मतलब चलाने पे। तो देखते हैं कि क्या दिक्कत है। वैसे पता नहीं क्यों आवाज़ आ रहा है। ओ तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। और अभी मैं सुबह सुबह नहा धोकर खा पी कर फिट हो गया हूँ। वैसे कल उपवास था तो भाई हालत ख़राब हो गया था शाम तक, तो कल एंड में नहीं कर पाया ब्लॉग। वैसे डायरेक्ट वहीं बंद ही कर दिया थे। और आज हो रहा है यहाँ पे पूजा। वैसे सुबह के 3 ही 4 बजे से चालू हो गया था ना। मम्मी दादी कर रही थी सुबह 3 4 बजे से ही। तो मतलब भोग वगैरह चढ़ाया जा रहा है, पूजा हो रहा है। देखो प्रसाद है बना हुआ, पूड़ी है और लपसी है। चलते हैं थोड़ा खाते हैं, उसको चलते हैं दुकान पर। लाइट भी नहीं आ रहा, पता नहीं क्यों। सुबह था थोड़ा, सुबह 5 बजे लाइट कट गया, उसके बाद से आया ही नहीं। फिर शायद आया था बाद में, फिर कट गया शायद, फिर नहीं आया। गेहूँ फैलाना है, ये देखो गेहूँ इतना सारा है, मतलब इतना सारा नहीं, इतना है पर लेकिन अकेले फैलाना है। तो ऐसे हर बार भैया फैलवा देता था, इस बार अकेले फैला रहा हूँ अपना जुगाड़ लगा के। वो भी ये देखो वाइपर है, इसी से जितनी बार मैं फैलाता बिटोरता हूँ, चाहे सरसों गेहूँ धान कुछ भी चीज़ हो, इसी से फैलाता हूँ, इसी से बिटोरता हूँ, इससे जल्दी हो जाता है। चलते हैं जल्दी जल्दी बिटोर के। फाइनली भाई इतना मेहनत करने के बाद भाई पूरा पसीना पसीने भीग गया मैं तो। इतना आसान लग रहा था देखने में, उतना था नहीं। इसमें बहुत मतलब मेहनत लगा, तब जाके फाइनली इतना सारा मतलब पूरा आधा छत घिर गया मतलब। और सोलर की वजह से सही धूप नहीं लग रहा है, और अब पूरा फैला दिया अच्छे से। भाई पूरा पसीने से भीग गया एकदम। लग नहीं ऐसा कि इतना मेहनत लगेगा, इतना टाइम लग जाएगा। और भाई अभी मैं खा रहा हूँ, ये देखो ये न्यू कप है, ऐसे मम्मी लाई थी। ये रहा दूध और साथ में चॉकलेट वाला पार्ले बिस्किट। भाई मज़ा आने वाला है। चॉकलेट वाला तो और टेस्टी हो जाएगा, तब बहुत मस्त लगता है। इसका बड़ा वाला मैं मिलाई थी, इस बार छोटा वाला लाई है शायद। क्या धुआं धुआं हो गया है, हर तरफ धुआं है धुआं। ये देखो इतना भयंकर धुआं हो गया है, इधर तो और भी भयंकर धुआं हो गया है। बहुत भयंकर लग रहा है आँख में और गले पे। करने हैं उसके बाद मिलते हैं, बस पोपट ना हो, वरना क्योंकि हर बार जब बात हूँ डांस प्रैक्टिस करने कोई ना कोई बुला लेता है, अगर बुलाता नहीं है तो लाइट चल जाता है। दोनों में से कोई ना कोई पोपट हो जाता है, तभी जल्दी जल्दी डांस प्रैक्टिस करने। ना कोई बुलाए ना कोई मतलब ना लाइट जाए बस। गाइस अभी मैं आ गया हूँ खाना खाने, और खाने में देखो क्या बना है, सब्जी और पूड़ी और लपसी। और ये देखो जो है ना वैसे मैं आलू नहीं लिया हूँ, मैं खाली सोयाबीन लिया हूँ, मुझे सोयाबीन अच्छा लगता है क्योंकि। चलते हैं खाते हैं। अचानक से मौसम ख़राब हो गया, बिंदी पड़ने लगा, फिर जल्दी जल्दी गेहूँ बिटोरे हैं, तब जल्दी जल्दी भरे बोरे में। और इतना वजन वजन है ना, हम लोग उठा के नहीं ला पाए थे, तो अपने जुगाड़ से लेके आए थे। देखो ये देखो भाई, ओ ओ देखो भाई क्या जुगाड़ है, बिना मेहनत के बिना किसी टाइम के लगाए ज़्यादा, सीधे नीचे ऊपर से छत्ते से बस डर है कहीं खुली या फटे ना बस, वरना सारा मेहनत पानी में। भाई गर्मी से हालत खराब हो गया एकदम। मेहनत से जल्दी जल्दी बिटोरे कहीं भीग ना जाए, वरना पूरा सारा मेहनत बेकार हो जाता है फैलाने वाला। फाइनली बिटोर दिए हम लोग जैसे, भीग गए। इतना मतलब गर्मी है, भले मौसम खराब है, देखो पूरा बादल बादल, गर्मी बहुत तेज है। और भाई अभी मैं देखा हूँ कि पता नहीं क्यों सर्विसिंग के बाद, मतलब जब उस दिन मैं बाइक धुला था अपना, डीजल से साफ किया था पहली बार, उसके पास से पता नहीं क्यों मेरे चैन में, बाइक के चैन में आवाज़ आ रहा है मतलब चलाने पे। तो देखते हैं कि क्या दिक्कत है। वैसे पता नहीं क्यों आवाज़ आ रहा है, जब से डीजल से साफ किया ना उसके बाद से ही आवाज़ आना शुरू हुआ है। तो मैंने सोचा कि ल्यूब मार देते हैं, इधर ल्यूब। वैसे ये लुब्रिकेशन वाली ल्यूब नहीं है, क्लीनर और ल्यूब दोनों मिक्स वाला ही है। तो इसी को मार देता हूँ, देखता हूँ आवाज़ जाता है कि नहीं जाता है। ल्यूब
म्यूट तो मार दिया हूँ, देखते हैं पता नहीं आवाज़ जाएगा कि नहीं। अब चलाने के बाद ही पता चलेगा वैसे तो। और ये देखो भाई, जिस पिल्ला अपना सो रहा है, जिसको मैं खिलाता पिलाता हूँ। अभी देखना आवाज़ दूंगा ना, तुरंत ही ऐसे हिलेगा, तुरंत ही देखे। देखो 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 देखो, देखने लगा तुरंत। देखो देख रहा है। तुरंत ही देखने लगा, बताओ। ओ ये आ गया। दोनों देखने में लगभग सेम है भाई। ये थोड़ा फिट है, इसको खिलाता पिलाता हूँ। ये फिट नहीं है, और ये थोड़ा सा हल्का सा बड़ा है इससे ना, थोड़ा सा बड़ा है, ज़्यादा नहीं। देखो लंबाई वो आई, थोड़ा सा हल्का सा बड़ा है बस ये। हो गया शाम, मतलब लगभग 6 साढ़े 6 बज चुके हैं, अंधेरा होने लगा है भाई। लेकिन एकदम मौसम ठंडा है और ठंडा ठंडा हवा चल रहा है। और भाई मौसम का ये हाल देखो, कितनी बादल है, काले काले एकदम घने बादल एकदम। लग रहा है रात को बारिश बहुत तगड़ा वाला होगा, क्योंकि हल्का हल्का ठंडा हवा चल रहा है, मौसम ठंडा हो गया है और बादल बहुत भयंकर लगे हैं। ये देखो भाई, 90% चांस है कि बारिश होगा। अभी मैं जा रहा हूँ दुकान बढ़ाने। और अभी तक मेरे बाइक का मैं आवाज़, मेरा भैया गया था चला के, खैलाबाद गया था, लेकिन अभी तक आवाज़ बंद नहीं हुआ। पता नहीं क्या दिक्कत आ गया है। अब ले जाना पड़ेगा सर्विस सेंटर, वहाँ पे दिखाना पड़ेगा। पता नहीं क्या दिक्कत आ गया है बाइक में। उसके चैन में आवाज़ ही मतलब जा ही नहीं रहा है। और ल्यूब भी ख़त्म हो गया है, ना तो ल्यूब मार देता तो शायद आवाज़ चल जाता। अब ल्यूब मंगाया हूँ, अब देखते हैं 1 हफ्ते बाद ल्यूब आएगा। 1 हफ्ता कहाँ इंतजार करूँगा, देखते हैं क्या होगा। अब कल जाऊँगा दिखाने, अगर टाइम नहीं मिला तो ल्यूब भी मारूंगा आने के बाद। तो भाई इस ब्लॉग को ही पेंड करते हैं। कैसा लगा कमेंट में बताना, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। आज का मौसम बहुत खतरनाक हुआ है, मतलब लग रहा है कि 100% बारिश, 90% तो होगा ही होगा। लेकिन गूगल पे देख रहा हूँ तो गूगल बता रहा है कि 10% खाली चांस है बारिश होने का, तो शायद ना हो गूगल के हिसाब से। जब 60+% चांस दिखाता है ना उसमें गूगल पे, तभी बारिश होता है, वरना नहीं होता है। क्योंकि मैं बारिश के मौसम में हर दिन मैं ये चेक करता रहता था कि किस दिन कितना परसेंट दिखा रहा है, तब बारिश हो रहा है। जब 60% प्लस दिखाता तो बारिश होता ही होता था, धीरे धीरे होता था। और जब 80% दिखाता था, 80% प्लस, तब मतलब तेज बारिश होता था। और जब 60% के नीचे होता था, तब बाई चांस कभी कभी होता था बारिश। अब 40% के नीचे होता तो बूंदी पड़ के बस रुक जाता, वरना होता ही नहीं कुछ भी। तो भाई 10% दिखाया तो बिल्कुल नहीं होगा। तो इस ब्लॉग को ही पेंड करते हैं, फिर मिलते हैं नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।